सो गाइज वेलकम बैक टू माय चैनल एंड आज कुछ यूनिक अलग करने वाले हैं हम लोग। इसमें आपको हम वीडियो इफ़ेक्ट के बारे में बताएंगे और कैसे इसको यूज़ किया जाता है वो समझाएंगे। इस वीडियो इफ़ेक्ट में कोई कॉपीराइट नहीं है, कोई कॉपीराइट नहीं आएगा। आपको डाउनलोड करना भी सिखा देंगे और बहुत ही ईजी है। और ये काइन मास्टर में मिलेगा और जिसके पास काइन मास्टर है उनको तो पता ही होगा, और जिसके पास काइन मास्टर है उसे चलाने नहीं आता तो हम बताएंगे। बस इससे पहले आप हमारी वीडियो को लाइक एंड शेयर करना मत भूलो। ओके, आपको अपना काइन मास्टर ओपन करना है और उसमें जाकर गेट मोड पे क्लिक करना है। और आप गेट मोड पे क्लिक करने के बाद जो नीचे साउंड वाला दिखेगा इफेक्ट, आपको वो यूज़ करना है। वहाँ पे आपको बिल्कुल फ्री एंड फ्री कॉस्ट मिलेगा, बिल्कुल मिलेगा। और आप कोई सा भी इफेक्ट चाहिए साउंड का, अनलिमिटेड है। लो, डाउनलोड करो, यूज़ करो, वीडियो में लगाओ और बहुत ही मज़ा आ जाएगा। बस एक बार ट्राई करके देखना, भाई की बात मानो, फुल यूज़ करो, मज़े में, बिल्कुल मज़े में। एकदम यूनिक है और नया है। कहीं से डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है, कोई से लिंक, कोई कुछ नहीं, बस यहाँ पे फ्री है। ये करो, बहुत मज़ा आएगा। और किसी ये मत करना लिंक में, भाई हमारी लिंक से डाउनलोड लो, मिल जाएगा, यहाँ पे मिल जाएगा। मैं शो करके नहीं दिखा रहा, आप खुद जाओ, खुद ट्राई करो, खुद को पता होना चाहिए कैसा है। ठीक है, बाय बाय। और वीडियो शेयर कर देना भाई और लाइक करके जाना, ठीक है। ओके, वीडियो ख़त्म हो गई, अब तो बंद करो भाई।